दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी दोस्तों का एमके इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्निकल गुरु यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज मेरे पास जो विषय है वो ये है कि हम इस सेटअप बॉक्स को साउंड बढ़ा करके दिखाएंगे। दरअसल ये बात है कि इसमें साउंड जो है बहुत कम आ रहा है। आप देख सकते हैं जो मैं अभी टीवी के सामने दिखाता हूँ, मेरा सेटअप बॉक्स का आवाज़ जो है फुल है और टीवी से भी आवाज़ मेरा फुल है, लेकिन साउंड जो आ रहा है वो सेटअप बॉक्स से ही कम है, जो कि मैंने अभी नोटिस किया है। तो एक बार मैं इसका ऑडियो का दूसरा जो पिन है मैं उसमें लगा करके देखता हूँ। इसमें भी मैंने लगाया है तो इसमें भी इसका आवाज़ थोड़ा थोड़ा सुनाई पड़ रहा है, सुन सकते हैं। वो भी टीवी के सामने पास में जब ले गए मोबाइल तो आपको थोड़ा थोड़ा सुनाई दे रहा है। तो अब इस सिचुएशन में आपको क्या करना है, जब आपका सिंपल सी बात है, मैं बताना चाहता हूँ। जो मदरबोर्ड से इसका ऑडियो और वीडियो का सप्लाई जाता है हमारे टीवी में, तो मदरबोर्ड में ये अगर फॉल्ट आ जाता है तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे सोल्यूशन कर सकते हैं, तो उसके विषय में हम ये बात करेंगे कि सबसे पहले देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो यहाँ पे क्लिक कर रहा हो तो यहाँ ग्रिड आ रही है। तो आप एक वायर यहाँ लगा के और दूसरा वायर जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं 2 रजिस्टर लगा हुआ है। इस कैपेसिटर के पास में एक ये है और एक ये है, यानी ये दोनों जो है, इन दोनों में से आप चाहे इनपुट में चाहे आउटपुट में कहीं भी आप चाहे इधर चाहे इधर एक वायर इसमें लगा दें, और एक नीचे वाला को भी अगर आपको ओके करना है तो दूसरा वायर दूसरे वाले में लगा दें। इससे क्या होगा, आपका जो प्रोसेसर ऐसी से जो है वॉल्यूम कम ज़्यादा होगा, लेकिन जो ये ऐसी है काम करना बंद कर दिया है, तो इस ऐसी का आपका काम ही ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, अगर ये ऐसी आपका ठीक होता है तो उस सिचुएशन में क्या होता है, जो ये प्रोसेसर ऐसी यहाँ से चल के इसमें दिया और इसमें से चल के जो है यहाँ पे आया है, तो ये अपना काम करता है। लेकिन बीच में ये ऐसी अगर ख़राब हो जाता है तो आपका ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, आवाज़ कम मिलेगी। तो इस सिचुएशन में डायरेक्ट आप इसको यहाँ से यहाँ और वहाँ से यहाँ जम्फर लगा दें तो आपका ये सॉल्व हो जाएगा फॉल्ट। चलिए मैं एक बार इसका जम्फर लगाता हूँ और मैं आपको सुनाता हूँ। आप आवाज़ पे ध्यान दीजिएगा, जैसे ही मैं यहाँ पे जम्फर लगाऊंगा कि आवाज़ इसका बढ़ जाएगा। हो सकता है ये लोग सही कह रहे हैं, यानी कि मैं गलत हूं। नहीं, इन लोगों को कैसे घमंड रखा है, सबसे बढ़कर हम तू। आप सुन सकते हैं आवाज़ इसका बढ़ गया, और मैंने कहाँ लगाया है वो भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसको लगा दिया है, यहाँ से एक वायर लेकर के। और अब अगर मैं रिमोट से आवाज़ कम करूँगा तो हमारा आवाज़ कम ज़्यादा होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं टीवी की तरफ आवाज़ कम ज़्यादा हो रहा है। ऐसे अगर हम इस तरह से इसमें जो है प्रोसेस करें तो हमारा ये सेटअप बॉक्स का आवाज़ बढ़ जाएगा। और ऐसे ही जैसे मैंने अभी एक चैनल का किया है, वैसे ही मैं नीचे वाले से दूसरे चैनल का भी, दूसरा जो यहाँ पे रजिस्टर लगा हुआ है, दूसरा वाला को हम यहाँ पे जोड़ देंगे और यहाँ पे जोड़ देंगे नीचे वाले में। इसमें जो हमारा ऑडियो का 2 चैनल होता है, लेफ्ट और राइट, तो अगर जोड़ें तो भी ठीक है, नहीं तो एक ऑडियो पे भी हमारा सेटअप बॉक्स काम करेगा। अगर लड़का होगा तो मेरी आंखों का तारा होगा, और अगर गलती से भी लड़की निकली तो तुम उसे ले लो।
लड़का और लड़की में फर्क ही नहीं मानती। मेरे लिए दोनों ही एक समान है। मैं तो बस चाहती हूँ कि वो स्वस्थ हो, लेकिन ये लोग आई होप कि आपको ये जानकारी पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर से मिलते हैं आप सभी दोस्तों से नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग। और जब तुम रशीद के साथ डील कर रहे थे वो सारा का सारा एविडेंस शांत दिन देखोगे।